रात के छत पर धम धम की आवाज़ आना, मुख्य द्वार खटखटाना, आपका नाम लेकर आवाज़ लगाना। कहा जाता है यदि इस प्रकार की आवाज़ सुनाई दे तो कोई भी इस तरह का आभास हो तो उस आवाज़ का कभी पीछा नहीं करना चाहिए। इन आवाज़ के बारे में आप सिर्फ अपने परिवार में या किसी बुजुर्ग को ही बताएं। यदि आपको रात में 12 से 3 बजे के बीच पायलों की आवाज़ सुनाई दे तो ये आपके लिए शुभ संकेत हो सकता है। इस प्रकार अगर पायलों के चलने की आवाज़ आ रही है तो इसका मतलब आपके घर में माँ लक्ष्मी का आगमन हो रहा है। कहा जाता है यदि ऐसी आवाज़ सुनाई दे तो भयभीत होने की बजाय प्रसन्न हो जाएं और मन में माँ लक्ष्मी का ध्यान करें। जय मां अम्बे।